तो फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है वेल्ड वेलोसिटी से रिलेटेड। ये पूछा गया था गेट इन प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल फील्ड इन 2005 worth 2 marks and as usual the question it was really very simple one। क्वेश्चन क्या था, 2 8 mm thick steel plates are placed 5 mm apart। मतलब दो शीट्स है, दो प्लेट्स है हमारे पास, दोनों की थिकनेस क्या है 8 mm और उन दोनों के बीच में जो गैप है गैप इट इज 5 mm। दे आर वेल्डेड बाय अ बट जॉइंट, मतलब उन दोनों इस तरह से पैरेलल एक के साथ एक मतलब रख के उन्हें, ये दिस प्लेट 1 दिस प्लेट 2, उन्हें एक के साथ एक रख के उन्हें वेल्ड किया है, सो दैट्स व्हाट वी कॉल बट जॉइंट। और इन प्लेट्स के बीच में पहले स्पेसिंग, ये स्पेसिंग कितनी है 5 mm। और बट जॉइंट के अंदर दौरान हमने वोल्टेज रखी है 20 वोल्ट, वेल्ड वेलोसिटी है 5 mm पर सेकेंड, 5 mm पर सेकेंड। ट्रांसफर एफिशिएंसी, हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी, अब आर्क से जो भी हीट प्रोड्यूस हो रही है वो सारी की सारी तो मतलब प्लेट के अंदर जाएगी नहीं, कुछ हीट डिसिपेट हो जाएगी। तो कितनी हीट ट्रांसफर हो रही है, 80% हीट ट्रांसफर हो रही है प्लेट के अंदर, ठीक है, मतलब वेल्ड में जा रही है 80%। अब जितनी वेल्ड के अंदर हीट जा रही है उसमें से कुछ जो हीट है वो प्लेट के अंदर डिसिपेट हो जाएगी, समझ रहे हो इस बात को। आर्क से हीट का कुछ हिस्सा वेल्ड के अंदर जाएगा, कितना जा रहा है 80% जा रहा है। देखो ट्रांसफर एफिशिएंसी की जितनी हीट वेल्ड के अंदर जा रही है उसका कुछ हिस्सा प्लेट में डिसिपेट हो जाएगा और कुछ हिस्सा मेल्टिंग परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल होगा। तो मेल्टिंग एफिशिएंसी कितनी है, 0.625 यानी 62.5%। क्लियर है यहां तक। देन वी हैव यूनिट एनर्जी, मतलब 1 mm³ वॉल्यूम को मेल्ट करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, दैट इज 10 जूल्स। यूनिट एनर्जी क्वेश्चन में कितनी दी गई है, 10 जूल पर mm³। समझ आ रहा है आपको, ठीक है। हमसे पूछा गया है कि वेल्डिंग का करंट हमें बताना है कितना है एम्पेयर्स के अंदर। सो फ्रेंड्स द क्वेश्चन इट इज रियली अ वेरी सिंपल वन। बेसिकली क्या चीज है, हमारे पास दो प्लेट्स हैं, ये दिस इज प्लेट 1 दिस इज प्लेट 2, दोनों की ही थिकनेस क्या है 8 mm, दोनों की थिकनेस क्या है 8 mm। ये चीज समझ आ रही है। इनके बीच में गैप कितना है, दैट इज 5 mm। इनके बीच में गैप कितना है, दैट्स 5 mm, ठीक है। तो ये दोनों प्लेट्स ऐसे हमने रखी हुई है, ठीक है, दोनों प्लेट्स हमने ये रखी हुई है लाइक दिस, ये चीज, ठीक है, कुछ इस प्रकार। इसको इधर कर लेते, समझ आ रहे। तो हमें इस गैप के बीच में मोल्टन मेटल फिल करना है, मोल्टन मेटल हमें फिल करना है। यहां तक आपको समझ आ गया। अब क्या चीज है, सबसे पहले मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि 1 सेकंड के अंदर आप कितना मोल्टन मेटल फिल करते हो, आपको वॉल्यूम बताना है 1 सेकंड के अंदर जो आप फिल कर रहे हो। ये चीज आपको समझ आ रही है। अब हमें यहां पर गैप दे रखा है 8 mm, थिकनेस है ये 8 mm, ठीक है। वेल्ड वेलोसिटी है 5 mm पर सेकंड, वेल्ड वेलोसिटी कितनी है 5 mm पर सेकंड। तो ये अगर आप ये गौर करो, यहां से वेल्ड इस तरफ मूव कर रहा है एट अ वेलोसिटी ऑफ 5 mm पर सेकंड, ये चीज, ठीक है। तो ये कितना वॉल्यूम होगा, ये जो कितना वॉल्यूम होगा जो ये 1 सेकंड के अंदर हम फिल कर पाएंगे, दैट विल बी सिंपली वॉल्यूम ऑफ दिस क्यूबॉइड। और वॉल्यूम पर सेकंड, मोल्टन मेटल का वॉल्यूम जो 1 सेकंड में हम फिल कर रहे हैं, इट इज 8 मल्टीप्लाइड बाय 5, ये हाइट इंटू विड्थ इंटू इसकी गहराई, सो इट इज 5, ये आ जाएगा, ठीक है। निकाल लेते हैं हम, इट इज 8 into 5 into 5, इट इज 8 into 5 into 5, so it gives us 200 mm³ पर सेकेंड। इतना मोल्टन मेटल हम 1 सेकंड में फिल कर रहे हैं, ठीक है। समझ आ गया होगा आपको, थिकनेस दे रखी है, गैप दे रखा है, इसे हमें फिल करना है मोल्टन मेटल से। 1 सेकंड के अंदर 5 mm पर सेकंड की स्पीड दी हुई है, 1 सेकंड के अंदर हम 5 mm तक की लेंथ को फिल करते हैं। समझ आ रही चीज आपको। तो इतना वॉल्यूम आप 1 सेकंड में फिल कर रहे हो। अब 1 सेकंड में इतने वॉल्यूम ऑफ मेटल को मेल्ट करने के लिए आपको कितनी एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो अब यूनिट एनर्जी क्या दे रखी है 10 जूल पर mm³। तो हीट जो हमें चाहिए दैट इज सिंपली Q मल्टीप्लाइड बाय V। यूनिट एनर्जी मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम जो आप मेल्ट कर रहे हो 1 सेकंड के अंदर। तो हमें कितनी एनर्जी चाहिए, सो इट इज Q, ये क्या है 10 जूल पर mm³, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय कितना वॉल्यूम हम हैंडल कर रहे हैं, इट इज 200 mm³ पर सेकेंड। ये
तो कितनी हीट एनर्जी हमें सप्लाई करनी पड़ेगी 1 सेकंड के अंदर? इट विल बी सिंपली 2000 जूल पर सेकंड। ये 2000 जूल पर सेकंड, इतनी एनर्जी हमें सप्लाई करनी होगी। यहां तक आपको समझ आ रहा है? ठीक है, तो अब आइए अब देखते हैं कुछ हीट सप्लाइड के बारे में। हीट सप्लाइड के बारे में आइए कुछ देखते हैं। अब वोल्टेज हमें मालूम है, करंट हमें निकालना है, ठीक है। तो हीट सप्लाइड सिंपली क्या होगी? V इंटू आई पर सेकेंड। हीट सप्लाइड पर सेकेंड ये क्या होगा? V इंटू आई। वोल्टेज हमें दे रखे 20 वोल्ट, करंट हमें निकालना है, सो इट इज 20 आई जूल पर सेकेंड। ये चीज समझ आ रहा है? और हीट जो मेल्टिंग के लिए हमें चाहिए, ये हमने क्या निकाली है? मेल्टिंग के लिए जो हीट हमें चाहिए और सप्लाइड हीट, ये आपस में कैसे रिलेटेड होते हैं? सो Q मेल्टिंग इज इक्वल टू ट्रांसफर एफिशिएंसी इनटू मेल्टिंग एफिशिएंसी इनटू हीट सप्लाई। समझ आ रहा है यहां तक आपको? ठीक है, इसको उल्टा लिख लेता हूं ताकि आपको बेटर वे में समझ आएगा। ठीक है, बेसिकली हीट सप्लाई मल्टीप्लाइड बाय ट्रांसफर एफिशिएंसी, दिस इज द अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर्ड इन द वेल्ड, और दिस जो हीट ट्रांसफर हुई है वेल्ड के अंदर मल्टीप्लाइड बाय मेल्टिंग एफिशिएंसी, दिस इज द एनर्जी जो हम यूटिलाइज कर रहे हैं मेल्टिंग को परफॉर्म करने के लिए। समझ आ रहा है आपको यहां पे? तो यहां पर आइए वैल्यूज लिखते हैं। सो इट गिव्स अस 2000 इज इक्वल टू ये मेल्टिंग एफिशिएंसी, इट इज 0.625 इनटू 0.8 इनटू, अब हीट सप्लाइड कितना है? 20 आई। समझ आ रहा है? ठीक है, तो आइए इससे हम करंट की वैल्यू निकालते हैं कि करंट की वैल्यू कितनी आ रही है। तो I इज इक्वल टू 2000 डिवाइड बाय 0.625 मल्टीप्लाइड बाय 0.8 मल्टीप्लाइड बाय 20, ये चीज। तो एक कैलकुलेटर में हम कैलकुलेट करते हैं। सो इट इज 2000 डिवाइडेड बाय 0.625 डिवाइडेड बाय 0.8 डिवाइडेड बाय 20। So the answer it gives us 200 amperes, ये चीज। So friends, that's how we solve this such a simple problem। मतलब एक्चुअल में जब आप न्यूमेरिकल्स एग्जाम में परफॉर्म करते हो, these type of न्यूमेरिकल्स कुछ सेकंड के अंदर मतलब सॉल्व हो जाते हैं। मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है, एक एक चीज हम डिस्कस कर रहे हैं इसलिए टाइम लग रहा है। एक्चुअल एग्जाम के जब आप इन्हें परफॉर्म करते हो तो सेकंड्स के अंदर आंसर आ जाता है।